Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Allahumma rabbi zidni ilma. Aaj hamara ye dars number 3 hai. Aaj ki tareekh hai 10 January 2022 aur 6 جمادی الثانی ہندوستان میں اور میرے خیال سے 7 ہے آج جمادی الثانی ہندوستان میں اور سعودی عرب میں 8 ہو چکی ہے یا ہو جائے گی مغرب کے بعد انشاءاللہ. یہ درس نمبر 3 ہے. پچھلے ہفتے 2 درس ہوئے تھے جس میں ہم نے کچھ ابتدائی باتیں دیکھی تھیں اور اس کے بعد میں ہم نے جو ہے جو عربی میں جو اقسام ہے کلام کی یا کلمے کی یا پارٹس آف اسپیچ جو ہے اس کو دیکھا تھا اور وہ 3 ہیں. اس کے تعلق سے ہم نے بات کی تھی کہ یہ 3 جو ہیں یہ اسم، فعل اور حرف، یہ 3 ہیں عربی میں پارٹس آف اسپیچ، اسم، فعل اور حرف. اسم میں ہم نے دیکھا تھا کہ کسی شخص کا نام، اسی طرح سے جگہ، چیز، ان کے نام جو ہوتے ہیں وہ، اسی طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ جو آئیڈیاز ہوتے ہیں یعنی وہ چیزیں جس کو چھوا نہیں جا سکتا، یعنی محسوس، چھو کر کے محسوس نہیں کیا جا سکتا، وہ چیزیں بھی جو ہیں ان کا شمار اسم میں ہوتا ہے. اسی طرح سے جو ضمیریں ہیں، جو پروناؤنس ہیں، ہی، شی، وہ سب، ہم، تم، میں، یہ ساری جو ضمیریں ہوتی ہیں، جو پروناؤنس ہوتے ہیں، یہ بھی اسم میں شمار ہوتا ہے ان کا. اور جو صفاتیں ہیں، ایڈجیکٹیوز ہیں، جو صفاتیں ہیں، وہ سب بھی جو ہے اسی میں آتی ہیں. اسی طرح سے ظروف ہیں، ایڈوربس ہیں، وہ بھی اسم میں ہی اس کا شمار ہوتا ہے. تو اسم میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں عربی میں، انگلش کی طرح الگ الگ اس میں کیٹیگری نہیں ہوتی ہے. اور پھر ہم نے دیکھا فعل. فعل جو ہے یہ 3 زمانے ہیں معروف، ماضی، مضارع اور مستقبل، یعنی پاسٹ، پریزنٹ اور فیوچر. جس چیز میں بھی یہ 3 زمانے پائے جائیں گے وہ جو ہے فعل ہوگا، جس میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا اس میں کوئی زمانہ چھپا ہوا ہے اور ساتھ میں کسی فعل کے ہونے کی علامت بھی موجود ہے کہ کوئی فعل ہو رہا ہے، کوئی ایکشن ہو رہا ہے اور ساتھ میں اس میں کوئی زمانہ پایا جائے 3 میں سے کوئی ایک، تو پھر وہ فعل ہوگا. اسم اور فعل یہ اپنے آپ میں دونوں اپنا معنی دیتے ہیں، یہ دونوں کا اپنے آپ میں ایک معنی ہوتا ہے. اگر کوئی آدمی کچھ کہہ دے، مثلا کوئی ہم کہہ دیں زید، یا اسی طرح سے جو ہے ہم کہہ دیں مثلا انڈیا، تو سمجھ میں آ جائے گا کس کی بات ہو رہی ہے. یہ زید کہا تو سمجھ میں آئے گا کہ وہ کون شخص ہے جس کے تعلق سے بات ہو رہی ہے، وہ ہمیں سمجھ میں آ جائے گا. اسی طرح سے اگر کوئی کہہ دے ایپل تو یہ چیز کا نام ہو گیا. اسی طرح سے کوئی کہہ دے ایجوکیشن تو یہ بھی جو ہے آئیڈیا کا نام ہو گیا. تو سمجھ میں آ جاتا ہے بات کس کی ہو رہی ہے. اسی طرح سے اگر ہم فیل کی بات کریں تو فیل جو ہے اس میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ فیل ہے. مثلا رینٹ، گیا، تو کہنے والے کو پتا چل جائے گا کہ ہاں بات کیا ہو رہی ہے، یہ ماضی میں کوئی چیز کا ذکر ہو رہا ہے، اس کا مطلب یہ فیل ہے. اس طرح سے مضارع ہوگا تو جا رہا ہے، آپ اس طرح سے کہیں گے گوز یا گوئنگ کہہ دیں گے تو پتا چل جائے گا کوئی فیل ہو رہا ہے ابھی یا ہوگا. اسی طرح سے اگر کہیں گے ول گو تو بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ جو گو ہے یہ فیل ہے، یہاں پر یہ اسم نہیں ہے، کیونکہ یہ ول وغیرہ یہ صرف فیل کے آگے آتے ہیں انگلش میں. تو ایسے ہی عربی میں بھی ان کو پہچانا جا سکتا ہے، جیسے ہم ابھی آگے جائیں گے تو آج بھی تھوڑا سا دیکھ لیں گے کہ کیسے پہچانیں گے. تو یہ تو بات ہو گئی کہ اسم، فیل، اسم اور فیل کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ سب حرف ہیں اور ان کا خود کا اپنے آپ میں کوئی معنی نہیں ہوتا، ان کا خود کا اپنے آپ میں کوئی میننگ نہیں ہوتا ہے. یہ محتاج ہیں یا تو اسم کے یا فعل کے اپنے میننگ کو اور اپنے معنی کو واضح کرنے کے لیے. تو اسم، فعل، حرف اس طرح سے.
अब ये तो इंग्लिश में हो गया, अरबी में इसे पहचानेंगे कैसे? इसम को कैसे पहचानेंगे, या फेल को कैसे पहचानेंगे, या हर्फ को कैसे पहचानेंगे? तो इनकी कुछ अलामतें हैं जो किताबों में बयान की जाती हैं, और सारी अलामतें हम अभी नहीं देखेंगे, सिर्फ जो बुनियादी अलामत हैं हम उसके ताल्लुक से बात करेंगे कि जो बुनियादी अलामत हैं वो क्या होती हैं, और उसके बाद जब कोई और किताब पढ़ेंगे तो वहाँ पे बाकी की भी सारी अलामतें आ जाएंगी। इसम की पहचानने की कुछ तकरीबन 8 या 12 अलामतें हैं इसम को पहचानने की, उसी तरह से फेल को पहचानने की भी 8 या ऐसी कुछ अलामत हैं, उसके बाद जो भी है वो हर्फ है। अभी हम सिर्फ 2 या 3 अलामतें जो बड़ी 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 और अहम अलामतें हैं वो इसम की, उसको देखेंगे। सबसे पहले एक याद रखें, इसम की सबसे बड़ी अलामत होती है तनवीन। तनवीन सबसे बड़ी अलामत होती है, और तनवीन क्या है? तनवीन ये जो है ये तनवीन कहलाती है। इस तरह की जो चीज़ है, दो जबर हो गए या दो पेश हो गए या दो जेर हो गए, जिसको हम उर्दू में इस तरह से कहते हैं, लेकिन असल में ये होता है फतहतैन और जो है दम्मतैन और कसरतैन। ये दो जेर हैं जिसको कसरा कहा जाता है, कसरतैन यानी दो जेर है वो। तो ये हो गए आपके दम्मतैन और आपके हो गए फतहतैन, और उसके बाद आपके हो गए कसरतैन। ये तनवीन किसी भी वर्ड पर अगर आप देखें अरबी में कि उस पर तनवीन है, मसलन अगर हम कहें हमदुन, ये हमदुन में ये लास्ट के दाल पर ये तनवीन आ गई है, लास्ट के जो दाल नजर आ रहा है उस पर ये तनवीन आ गई, तो इसीलिए इससे हम कह सकते हैं कि जो हमदुन है ये इसम है इस तनवीन को देख करके। और इस तरह से कोई भी लफ्ज हो, मसलन दीनुन, तीन तनवीन आ गई इसी पे, या कभी ये हो सकता है कि इस तरह से हो नासन, तो यहाँ पे भी तनवीन है, यहाँ पे दो फतहा है, या इसी तरह से हो जाए मसलन कोई भी वर्ड हो जाए, मसलन जई दिन, ये भी तनवीन आ गई दाल के नीचे। तो जब भी तनवीन आएगी, ये तनवीन सिर्फ इसम में आती है, फेल में कभी भी तनवीन देखने को नहीं मिलेगी, कभी भी, सिवाय एक आध जगह पे जो कि किसी वजह से है। मसलन कुरान में आप देखेंगे कि तीसरा जो जुज है वहां पर एक लफ्ज में एक वर्ड है उसके अंदर तनवीन आती है, यकूनन, लेकिन वो असल में तनवीन ये तनवीन नहीं है, क्योंकि तनवीन को पहले समझे तनवीन होती क्या है, अगर हम वो समझ गए तो चीज समझ में आ जाएगी। तनवीन होती क्या है? तनवीन असल में ये इबारत होती है, तो इबारत होती है एक नून साकिन होता है उसके उसके बदले इसको लिखा जाता है, तो ये उसकी इबारत। जैसे मुहम्मदुन है तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं, मुहम्मदुन को ऐसे भी लिखा जा सकता है, असल में ये यही है, असल में ये यही है मुहम्मदुन, ये वाला जो है। इसको फिर बाद में क्या क्या किया, ये जो नून साकिन है ये नून साकिन को हटा दिया है, नून साकिन को, और उसकी जगह उसके एवज में एक तनवीन यहाँ ले आए एक्स्ट्रा, यानी कि ये इसका जो दम्मा है वो एक्स्ट्रा आ गया, तो वो जो दम्मा होगा वो ये बताएगा कि ये इसके बाद में यहाँ नून था, तो वो नून साकिन का रिप्लेसमेंट होता है वो एक्स्ट्रा दम्मा जो एक आता है। और इसीलिए कभी कभी कुरान में देखते हैं कि एक छोटा नून आता है कसरा के साथ बिल्कुल बारीक नीचे लिखा हुआ होता है, वो कब आता है? जब इस तरह से आ गया, ये ऐसा वर्ड आता है कहीं, ये हुआ अब इसे कैसे पढ़ेंगे, पढ़ के बताए कोई अशफाक भाई को छोड़ करके। मुहम्मदुर रसूल, नहीं, कोई और पढ़ के बताए, हुसैद इलाही। जी मुहम्मद रसूल, नहीं, जाकिर साहब। मुहम्मदुन रसूल,
नहीं, अलिफ लाम भी है। चलिए अपना अशफाक भाई अब आप आ जाइए। अशफाक भाई सुन रहे हैं? मुहम्मदुर रसूल। मुहम्मदुर रसूल तो ये दो तनवीन है ना। हाँ मीर बरोबर नून खुतनी का कानून लगेगा। हाँ तो फिर पढ़ के बताइए, आप सबको पढ़ के बताइए। मुहम्मदुर निर रसूल। हाँ तो ये इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आप इसको ऐसा तोड़ दें, जब आप इसको तोड़ेंगे तब आप उसको पढ़ पाएंगे। और इसीलिए कुरान में बाज उसके होंगे जहां पर आपको एक ऐसा ये लिखा होगा, यहाँ पर मैं वो छोटा लिख नहीं सकता हूँ या कोशिश करता हूँ अगर लिख सकता हूँ तो। हाँ ये ऐसा होगा, ये ऐसा लिखा होगा कहीं ना कहीं, और उसके बाद ऐसा आगे जाके फिर ये नॉर्मल लिखा होगा। अब मैं समझता हूँ कि हर आदमी इसको सही पढ़ लेगा। आप पढ़िए शकील साहब, आप इसको पढ़ें। मुहम्मदु निर रसूली। हाँ ये ऐसे पढ़ा जाएगा, इस तरह से इसको पढ़ा जाएगा। ये जो नून है खुल जाता है, ये जो तनवीन का जो नून है ये खुलता है, क्योंकि ये तनवीन है। अगर आप इसको मोहम्मदुर रसूल पढ़ रहे हैं तो फिर ये तनवीन कहाँ पढ़ी? तनवीन तो पढ़ी नहीं गई, जबकि ये तनवीन है, ये पढ़ना चाहिए, आवाज़ आनी चाहिए इसकी। तो वो कब आएगी? जब हमको ये पता होगा कि ये जो तनवीन होती है ये असल में तनवीन, ये नून साकिन का नाम है। और ये नून साकिन ऐसे मौक़ों पर जब बाद में कोई ऐसा लफ्ज़ आ रहा हो जिसमें अलिफ लाम है और उसके बाद उसको उससे जोड़ना है, तो फिर उस सूरत में ये नून निकल के आता है। और इसको पढ़ने के लिए, ये नून को सिर्फ पढ़ने के लिए यहाँ कसरा दिया जाता है। और ये एक कायदा है, ये भी पढ़ने का कायदा है जो तजवीद वगैरह में पढ़ा जाता है, इल्तिका अस्साकिनैन। इल्तिका अस्साकिनैन यानी दो सुकून मिलते हैं। यह लाम पर भी सुकून है, लाम पर यहाँ पर सुकून है और नून पर भी सुकून है, लाम पर भी सुकून है और असल में नून पर भी सुकून। अब दो सुकून आ गए, पढ़ेंगे कैसे? तो कायदा ये कहता है कि जब ऐसा हो जाए तो जो पहला वाला साकिन लेटर होता है उसको कसरा दी जाती है उमूमी तौर पर, अक्सर, हमेशा नहीं, अक्सर पहले वाले को कसरा दे के पढ़ा जाता है। और इसीलिए हम कुरान में जब आता है मिन, तो मिन के बाद आ गया मसरल, तो फिर कैसे पढ़ेंगे इसको बताइए भाई, कोई उसे दिलाही बताएं इसको कैसे पढ़ेंगे? नहीं नहीं ये जो नीचे अब लिखा है मैंने, ये वाला, ये कैसे पढ़ेंगे? ये दो सुकून आ गए, आवाज कट रही है। हाँ मिनल लजीना उसको पढ़ेंगे, मतलब ये जो नून है, इसलिए मैंने कहा कि हमेशा कसरा नहीं आता है, कभी कभी ये फतहा भी आ जाता है, जैसे यहाँ पे मिन में यहाँ पर फतहा के साथ पढ़ा जाता है। लेकिन अक्सर जो है ये इस तरह से नून साकिन जो होगा उसको अगर मिलाना है आगे किसी लफ्ज से जहाँ पर दूसरा सुकून उसके बाद आ रहा है, तो फिर ये जो है साकिन, पहला जो साकिन होगा उसको कसरा दी जाती है अक्सर, हमेशा नहीं। ये मिन है और इस तरह के और भी अल्फाज होंगे जहाँ पर कभी कभी इस पर फतह आता है, कसरा नहीं आता, वरना मिनी हो जाएगा। मिनल लजीना नहीं पढ़ेंगे, मिनल लजीना पढ़ेंगे। और ये सारे जो हैं किरात के पढ़ने के तजवीद के कायदे हैं जो अलग से अगर आदमी चाहे तो उनको सीख सकता है। बहरहाल तनवीन, अब आप, मैं समझता हूँ समझ गए कि तनवीन किसका नाम है। अब अगर यहाँ पर हम लिखें, बोलिए भाई, हाथ उठाया है शकील, शकील भाई ने। ये हुरूफ शम्सी हुरूफ कमरी का जो कायदा है वो यहाँ पर नहीं लागू होगा, ये सिफत के साथ है ऐसा कुछ है? नहीं वो कायदा देखें, ये जो रॉ है ये भी हुरूफ शम्सी में से है, इसीलिए ये इस पर तनवीन आई है। ये देखें यहाँ पर अगर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करूँ तो यहाँ पर तनवीन लिखी है मैंने, ये रॉ जो है हुरूफ शम्सी में से है। तो जब ये नून इससे कनेक्ट होगा ये नी, तो ये लाम हम पढ़ नहीं रहे हैं, लाम हम नहीं पढ़ रहे हैं, वो इसी वजह से, क्योंकि रॉ जो है हुरूफ शम्सी है तो ये लाम पढ़ा नहीं जाएगा। जब ये इसके बाद का हर्फ अगर हुरूफ कमरी आएगा तो फिर लाम पढ़ा जाएगा, फिर लाम पढ़ा जाएगा और उस सूरत में तनवीन नहीं आएगी। तो ये वो कायदा उस तरह से है, यानी पढ़ने के लिहाज से और लिखने के लिहाज से।
ठीक है, सही है अशफाक भाई? जी सही है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए हमारा यहाँ पे तस्दीक भी हो गई, अब हम आगे जा सकते हैं। तो खैर, मैं बात कर रहा था कि अब हम ये बात समझ गए कि तनवीन होती क्या है। तो ये अगर जैदन है तो जैदन को हम इस तरह से लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, जैदन को ऐसे लिख सकते हैं। तो तनवीन जो होती है ये इबारत होती है इस नून साकिन की, यानी उसको इस तरह से लिखना, नून साकिन और उसके जो है मा कबल में जो हर्फ होगा वो मुतहर्रिक होगा, या तो उस पर दम्मा फतहा कसरा कुछ भी होगा, और उस लिहाज से जब ये नून हटेगा तो एक इजाफा कर दिया जाएगा एक हरकत का, मुताबिक इस बात के कि वो मा कबल में फतहा था, दम्मा था या कसरा था। यहाँ पर जैसे कि पहले मा कबल में इसके दम्मा है, तो ये जब नून को हम गायब करेंगे तो इस नून को गायब करके करने के बाद एक एक्स्ट्रा दम्मा लाएंगे और वो जो है मुहम्मदुन पढ़ा जाएगा। तो अब ये बात हो गई वाजे, मैं समझता हूँ। तो हम बात कर रहे थे इसम की अलामत की। तो इसम की सबसे बड़ी अलामत होती है तनवीन, जो फेल में नहीं आती, कभी नहीं आएगी, सिवाय एक या दो मकामात पर, जो हम वक्त आएगा तो बता देंगे। कुरान में तीसरे 30th जो 30वां जूज है वहाँ पर जाएंगे तो ये वहाँ पर आपको मिलेगा। लेकिन मैं वही बात कर रहा था कि उसकी वजह ये है कि वो वहाँ पर जो ये हर्फ आया है, ये असल में आने की वजह ये है कि वो इस तरह से था, यकूनन था, या इस तरह से कोई फेल है, वो मुझे याद नहीं आ रहा है। वो ये नूने जो है ताकीदी कहलाता है, जो फेल के साथ आता है, नूने ताकीदी, लेकिन ये खफीफा है, और इसमें एक सकीला आता है जो शद्दा के साथ आता है, लेकिन ये खफीफ है। तो ये नूने साकिन ये जो आया है असल में ताकीद के लिए आता है फेल में। तो इसी को कुरान में फिर जब लिखा गया तो वो इस तरह से लिख दिया गया, इस तरह से लिख दिया गया उसको। तो फिर देखने वाले को लगता है कि देखो पढ़ाते ये हैं कि फेल में तनवीन नहीं आती है, लेकिन देखो कुरान में आई है। तो ये जो है इसकी वजह मैं आपको बता दिया कि ये जो नून है, नून ताकीदी है, और उसको सिर्फ लिखने और पढ़ने के एतबार से, ताकि पता रहे पढ़ने वाले को कि यहाँ पर असल में नून ताकीदी था, तो इस वजह से उसको इस तरह से लिखा जाने लगा, सिर्फ लिखने के एतबार से। मगर ये फेल ही है और ये तनवीन असल में वो तनवीन नहीं है जो कि इसम में आती है। तो ये इंशाल्लाह मौका वक्त आएगा तो आपको बता देंगे और इसमें भी, लेकिन बस अभी ये याद रखें कि तनवीन ये एक बहुत बड़ी अलामत है इसम की। जब भी आपको कुरान में किसी भी लफ्ज पर, वर्ड पर तनवीन नज़र आए तो ये समझ जाए कि वो इसम है। एक तो ये अलामत है उसकी। दूसरी अलामत ये है कि उस पर यह अलिफ लाम नज़र आएगा, उस पर अलिफ लाम नज़र आएगा, यानी शुरुआत में या तो तनवीन होगी, अलिफ लाम दोनों एक साथ नहीं आ सकते, तनवीन और अलिफ लाम एक साथ नहीं आ सकते। अगर तनवीन होगी तो अलिफ लाम नहीं आएगा, और अगर अलिफ लाम आया तो तनवीन नहीं आएगी। अब मसलन शुरुआत में क्या आता है, अलहम्दु, ये अल आ गया, अलिफ लाम आ गया हम्द पर। अब उससे भी आप, अब ज़रूरी नहीं है कि आखिर में आपको ये है कि नहीं इसमें तो तनवीन नहीं है, कोई बात नहीं। अगर तनवीन नहीं होगी तो फिर देखेंगे क्या अलिफ लाम है उसमें, अगर अलिफ लाम दिख गया तो ये इसम है, क्योंकि अलिफ लाम भी ये खासा है इसम का, उसी के साथ आता है अलिफ लाम। फेल में भी कभी भी अलिफ लाम नहीं आएगा, हाँ अगर फेल का हिस्सा हो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन इस तरह से ज़ायदा अलिफ लाम कभी भी नहीं आएगा। तो ये भी जो है खासा है इसम का कि या तो तनवीन होगी या अलिफ लाम उस पर लगा होगा, तनवीन या अल आपको नजर आएगा। तो ये अगर होता है तो अब ये समझ जाए कि ये इसम है। तीसरी चीज ये है कि खफ्द कहते हैं, खफ्द वो क्या है मैं बताता हूं। खफ्द, खफ्द कहते हैं कसरा को, ये कसरा भी इसम की अलामत है। आपको आखिरी हर्फ पर कसरा नजर आए ये ऐसा तो भी समझ जाए कि ये इसम है 100%, क्योंकि फेल कभी कसरा नहीं लेता, फेल कभी भी कसरा नहीं लेगा, नेवर, फेल में कभी भी कसरा नहीं आती।
आप पढ़ेंगे ही नहीं कभी फेल में कसरा है। हाँ पढ़ने के लिहाज से आए तो अलग बात है, जैसा कि मैंने बताया इल्तिका उसाकिनैन का कायदा हो, दो सुकून आ रहे हो एक के बाद एक और उसके जोड़ने की वजह से आपको पढ़ना पड़े तो एक अलग चीज़ है, वो सिर्फ पढ़ने के एतबार से वहाँ कसरा लाया जा रहा है। हकीकतन वहाँ पर सुकून ही वहाँ पर जो है या तो सुकून आएगा या कोई और चीज़ होगी, लेकिन वो सुकून दो सुकून आएंगे और दो सुकून मिल रहे होंगे और वो होने की वजह से जब पढ़ेंगे कैसे ऐसा ये मसला यहाँ पैदा हुआ। हालांकि ये तो इसम है लेकिन फेल में भी ऐसा हो सकता है। मिसाल मिसाल के तौर पे अगर हम लिखें यहाँ पर हाँ भैया इसको कैसे पढ़ेंगे कोई पढ़ के बताए। पढ़ के बताइए भाई। कालतिन निस्वती हाँ तो ये कालतिन हालांकि यहाँ सुकून है फिर इसको कालतिन क्यों पढ़ा, तो कायदा वही है इल्तिका उस साकिनैन का कायदा है, लाम भी साकिन है इत्ता भी साकिन है और अब इनको पढ़ना है तो अगर दो साकिन आ जाएंगे तो पढ़ेंगे कैसे एक के बाद एक दो साकिन आएंगे, तो जैसे मसलन ये मसला है इसको कैसे पढ़ेंगे। इब्नुन हाँ तो ये अलिफ भी साकिन है ये बा भी साकिन है, तो जो पहला साकिन होता है उसको हम कसरा दे देते हैं नॉर्मली, तो ये पहला साकिन लाम और ता में पहला साकिन क्या है ता है, तो ये ता को जो है हम सुकून कसरा देते हैं पढ़ने के लिए, तो कालतिन निस्वतु इस तरह से वो हो जाता है। हालांकि ये काला फेल है और फेल में अब आप कहोगे देखो यहाँ तो कसरा आ गई, तो ये कसरा असल में ये सुकून था पढ़ने के लिए ये कसरा दी गई है वरना पढ़ नहीं पाएंगे, पढ़ ही नहीं सकते फिर इसको अगर ये कसरा नहीं देंगे तो दो सुकून एक साथ आ गए पढ़ोगे कैसे, तो वो सिर्फ पढ़ने के लिहाज से वहां पर कसरा दी जाती है अदरवाइज वो कसरा होती नहीं है, वो सुकून नहीं है वहां पे, तो वो पढ़ने के लिए कसरा आएगी वो एक अलग चीज है, वरना फेल एराब के तौर पे क्योंकि अभी हम एराब ही पढ़ेंगे आगे जाके, तो एराब के तौर पे कभी कसरा नहीं लेगा, एराब के तौर पे कसरा नहीं लेगा। हाँ पढ़ने के लिए इल्तिका उसाकिनैन आया है तो उसको हटाने के लिए उसको दूर करने के लिए कसरा दे करके पढ़ा जाता है। तो तीन हमने अलामतें देखी इसम की और इसके अलावा भी और होती हैं जैसा मैंने बताया 8 या कुछ 12 अलामतें हैं इसम की, लेकिन फिलहाल इतनी याद रखें जो बड़ी बड़ी अलामतें हैं बहुत बड़ी अलामतें हैं इसम की वो यही है कि वो तनवीन या अलिफ लाम लेगा दोनों में से कोई एक लेगा, दोनों एक साथ नहीं आ सकते कि अलहम्दुन हम कह दें तो ये गलत होगा, अलहम्दुन नहीं कह सकते, या तो अलहम्दु कहेंगे या हम कहेंगे, उसको अलहम्दुन कहना गलत है, अलिफ लाम और तनवीन एक साथ कभी नहीं आ सकते इसम में। उसके बाद हमने देखा कि ये दो तनवीन और अलिफ लाम हो गए। तीसरी चीज हब्द यानी कसरा, ये जो लास्ट वर्ड होता है किसी भी इसम का जैसे यहाँ पे जैद का दाल है तो ये दाल पे कसरा अगर आई है तो अब आप कह सकते हैं कि ये इसम है, क्योंकि हमने कहा कि फेल में कभी भी कसरा नहीं आती, फेल में कभी भी कसरा नहीं आती है, इसम में कसरा आता है। तो आप ये देख लें आगे हम पढ़ेंगे कि हर्फ जर क्या होते हैं। हर्फ जर इसका मतलब पूरे अरबी जो लैंग्वेज है उसमें जो है सिर्फ दो रीजन्स हैं, सिर्फ दो रीजन्स हैं किसी इसम पे कसरा आने के, सिर्फ दो रीजन्स हैं, उसके अलावा तीसरा रीजन आपको नहीं मिलेगा। अब बाज़ लोग तीन रीजन भी कहते हैं लेकिन दो रीजन्स हैं वो जो किसी इसम पर कसरा आता है जिसकी वजह से लास्ट वर्ड पे, जैसे यहाँ पे ता मरबूता पे दम्मा आया है तो यहाँ पर कसरा कब आएगा उसकी सिर्फ दो वजह होंगी पूरी अरबिक लैंग्वेज में और ग्रामर में, इसके अलावा तीसरी वजह नहीं होगी। तो वो जो दो वजह हैं उनमें से एक वजह है कि इससे पहले ये जो वर्ड है यार निस्वतु अगर इससे पहले कोई हर्फ जर आ जाए तो फिर ये कसरा लेगा, या फिर ये लफ्ज मुदाफ इलैही हो, तो हम पढ़ेंगे बाद में तो अभी घबराने की बात नहीं है, तो या तो ये हर्फ जर इसके आगे होगा या मुदाफ इलैही, ये वर्ड खुद मुदाफ इलैही जब होगा तब वो कसरा लेगा अगर उसके अलावा नहीं लेगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि जब भी आप कहीं हर्फ जर देखें तो आप समझ जाओ कि उसके बाद वाला वर्ड हमेशा इसम ही होगा, क्योंकि हर्फ जर कसरा देता है और हमने कहा फेल कसरा लेता नहीं है, इसका मतलब जो हर्फ जर के बाद लफ्ज आएगा वर्ड आएगा वो 100% इसम ही होगा, उसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता। तो ये इसका जो है खुलासा कलाम ये है
ये कसरा जो लेने वाला वर्ड आपको नजर आता है जिसमें लास्ट वर्ड पर कसरा आ रही है, ये अनिस्वतु, अगर अनिस्वती होता तो लाजमी तौर पे इसके पहले कोई ना कोई ऐसी चीज होती जो उसे कसरा दे, यानी कि हर्फ जर होता या फिर इसके आगे कोई ऐसा वर्ड होता जो इसे मुदाफ इलैह ही बना देता। तो इन दोनों वजूहात की बिना पर यह वर्ड कसरा ले सकता है। तो हमने कहा अगर आप हर्फ जर देखें, और हर्फ जर क्या होते हैं वो भी हम पढ़ेंगे आगे, लेकिन सिर्फ अभी मसलन फी है, मिन है, और इला है, ये इला आता है, ये है, अला है, ये बात सिर्फ याद रखें, अभी ये सब पढ़ेंगे डिटेल में। फी, मन, इला, इला, ये सब हर्फ जर हैं। तो इनके बाद अगर कोई भी इसम आता है तो वो हमेशा इसम होगा, इसके बाद कोई लफ्ज आता है, कोई वर्ड आता है, हमेशा इसम होगा, और फिर आप देखेंगे कि उसमें कसरा भी आएगी, उसमें कसरा भी आएगी। तो ये अलामतें हैं इसम की, तीन बड़ी, इसके अलावा और भी हैं मैंने कहा, लेकिन ये तीन बहुत बड़ी अलामतें हैं इसम की। और ये इसम का खासा है, तनवीन है, अलिफ लाम या तनवीन है, इसी तरह से कसरा लेना, जेर आना किसी लफ्ज में, ये भी इसम का खासा है। तो ये आपकी अलामत हो गई इसम के ताल्लुक से। अब हम बात करेंगे फेल की, फेल की अलामत क्या है, आप कैसे पहचानोगे कोई लफ्ज़ फेल है। तो इसकी भी तकरीबन कुछ आठ या ऐसी कुछ अलामतें हैं फेल की, जो हिदायतुन्नहव और दूसरी किताबें हैं, मियतु आमिल में भी मैं समझता हूँ है, कतरुन्नदा, इसी तरह की दूसरी किताबें, यहाँ पे अलामतें जिक्र की जाती हैं, उन पढ़ेंगे बाद में। अभी सिर्फ बुनियादी कुछ अलामतें हैं, इसको याद कर लें। सबसे पहले तो कद, कद अगर देखें कहीं आया है, या लकद भी, कद हो या लकद हो, तो ये सिर्फ फेल पर आता है, कद और लकद सिर्फ फेल पर आता है, उसके अलावा कहीं नहीं आएगा। तो आप देख लें किसी वर्ड के आगे अगर कद आया है, मसलन कद अफलहल मुमिनून, तो ये जो है कद अफलहल मुमिनून, इससे पता ये चला कि अव्वलन तो ये अफलाह जो है ये फेल है। क्यों? क्योंकि कद के बाद आ रहा है, और कद के बाद जो कुछ भी आता है वो फेल ही होता है, तो ये कद के बाद फेल आ गया। और अल मोमिनून में क्योंकि अलिफ लाम है, तो उसे देख के हम ये भी कह सकते हैं कि ये इसम होगा। तो इस चीज से कम हम इतना पता चल जाएगा कि फेल क्या है अरबी में और इसम क्या है। तो ये कद एक अलामत है जिससे हमें पता चलता है। दूसरी अलामत इसकी है सीन या सौफा, सीन या सौफा नजर आए किसी इसम से पहले तो भी समझ जाए कि वो फेल है। मिसाल के तौर पे सयालमून, सयालमून, तो ये सयालमून में ये सीन है, ये आ गया है यालमून पे, इसका मतलब यालमून फेल होगा, फेल होना चाहिए। इसी तरह से सौफा, सौफा आदा, सौफा तालमून, बहुत करीब तुम लोग जान जाओगे, सौफा भी अगर किसी पे आ जाए लिखा हुआ है सौफा किसी वर्ड के आगे, तो समझ जाए कि वो बाद वाला जो वर्ड होगा वो फेल होगा। कुरान में अगर ये देखें कद है, सौफा है, इस तरह की चीज अगर आपको नजर आती है तो समझ जाए कि वो फेल है। इसके अलावा भी अलामतें हैं लेकिन वो बाद में और पढ़ लेंगे, अभी सिर्फ इतना याद रखें कि ये इस तरह से आप इसको पहचान सकते हो कि कौन सा वर्ड इसम है और कौन सा वर्ड फेल है। सारा पहचानना मुमकिन नहीं होगा लेकिन एक अंदाजा आ जाएगा कि जिन जब इनको देखोगे तो आप पहचान जाओगे कि वो वर्ड जो उसके बाद आ रहा है वो फेल है। तो ये फेल की अलामत है, कद है, सौफा है, सीन है, ये उसकी अलामतों में से है, इसे देखें तो पहचान जाए। और इसके अलावा जो कुछ भी है वो फिर हर्फ है, अगर वो इसम नहीं है और फेल नहीं है तो फिर वो हर्फ है। और जैसे हमने कहा फी है, मिन है, इला है, उसी तरह से ये अन्ना है, इसी तरह से ये अन्ना है, अन्ना है या इन है, ये सारी चीजें जो हैं ये हर्फ में आती हैं। और कभी भी देखें कि हर्फ जो होगा वो दो या तीन लेटर्स होंगे बस, उससे ज्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा, बहुत रेयर होगा कि वो उससे ज्यादा आपको देखने को मिले। यहाँ पे ये तीन है, यहाँ पे ये दो ही है, मिन में भी दो है, इला में तीन है, अला में दो, अला में तीन है, तो दो तीन इस तरह से होंगे ये लेटर्स,
उससे ज्यादा नहीं होते हैं, ये बहुत कम ऐसा आपको देखने को मिलेगा कि उससे ज्यादा हो। तो ये जितने होंगे ये सब के सब फिर क्या होंगे, ये हर्फ होंगे, क्योंकि ये इसम भी नहीं है, इसमें तनवीन नहीं है, अलिफ लाम नहीं है, इसमें जो है आपको जो है कसरा भी नजर नहीं आ रही है। तो ये इस बिना पे जो है ना ये फेल है ना हर्फ, फेल है ना इसम है, तो ये सारे जो है हर्फ होंगे। तो ये पहचानना कुरान में फिर आसान हो जाएगा जब आपको ये मालूम पड़ जाएगा क्या इसम क्या है, फेल क्या है और हर्फ क्या है। तो ये चंद बुनियादी चीज़ें थी इसम हर्फ और फेल के जो है उसकी अलामत क्या है, उसको पहचाने कैसे अरबी में अगर कुरान में आता है तो हम कैसे उसको पहचान सकते हैं, तो ये चंद अलामत थी। तो अब कुरान को जब हाथ उठाएंगे उसको हाथ में लेंगे तो कम से कम इतना पहचान हो जाएगी। मसलन सूरतुल फातिहा पढ़ें और सूरतुल फातिहा के बाद जो है सूरह बकरा की शुरुआत इब्तदाई आयत पढ़ें तो समझ में फिर इंशाल्लाह आ जाएगा कि इसमें से कम फेल तो आइडेंटिफाई कर सकेंगे। हो सकता है एक आध दो तीन गलतियां हों, क्योंकि सारे हमने अलामत नहीं सीखी हैं, हो सकता है एक आध दो गलतियां हों, लेकिन कम से कम अब अगर हम ये याद रख लेते हैं कि बुनियादी जो अलामत हैं वो क्या हैं इसम फेल हर्फ की, तो इंशाल्लाह वो धीरे धीरे फिर क्या है वो गलतियाँ भी कम होने लगेंगी और आगे के मरहले में फिर आसानी होगी। तो आज हम इस दर्स को यहीं पर रोकते हैं जहाँ पर हमने इसम फेल हर्फ की अलामत और उसकी पहचान का तरीका देखा है, बिल्कुल बेसिक। ऐसा नहीं है कि ये सब कुछ है और अब ये कर लिया तो अब हम जो है अलामा बन गए, बात ये नहीं है। बात ये है कि हमने सिर्फ बाज़ अलामत देखी हैं जो कि इब्तदाई मरहले के लिए काफ़ी हैं, मोर देन इनफ। इसको याद रखें और इंशाल्लाह कल से जैसी बात हुई थी एराब के ताल्लुक से बात शुरू होगी, यानी इसम की चार जो खासे हैं, इसम के चार खासे या चार प्रॉपर्टीज जिसको कहा जाता है, कल से इंशाल्लाह वो बात शुरू होगी। और ये बहुत जो है एक अहम जो है क्या कहेंगे कि सब्जेक्ट माना जाता है नहव की तालीम में, उसकी जो स्टडीज़ होती हैं उसमें बहुत अहम चीज़ होती है, बहुत अहम सब्जेक्ट है कि इसम की वो चार खासे और उसकी चार प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। अगर हम ये सीख लें तो ये समझ लो कि 50% काम हमारा हो गया, बस हमें अभी ये सीखना है, एक एक करके चारों प्रॉपर्टी सीखेंगे, शुरुआत करेंगे एराब से और उसके बाद आगे बढ़ेंगे बाकी चीज़ें। तो दर्स को यहीं रोकते हैं इंशाल्लाह। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।